नमस्कार किसान भाइयों। ये देखिए, ये है टमाटर का खेती। टमाटर के खेती में ये देखिए ऐसा रोग लग चुका है। इसके सॉल्यूशन के लिए हमें सौफी, जो नेपाल में पाई जाती है, सौफी अथवा कोई वाइन या एडमायर की प्रयोग करना चाहिए, जिससे ये रोग जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा और आपका टमाटर फल